साढ़े तीन हजार साल पहले हुए श्री कृष्ण इन दो अवतारों के बीच में जो समय का अंतराल है वो केवल पंद्रह सौ पंद्रह सौ साल एक हजार साल हम और और जोड़ें एक युग की उम्र ढाई हजार साल हो ज्यादा नहीं इस चक्कर में मत पड़ना लाखों साल का युग होता है नहीं दस हजार साल में चारों युग बदल जाते हैं अब प्रश्न खड़ा होता है युग बदल गया ये हम कैसे समझेंगे कैसे जानेंगे नानक मेर शरीर का एक रथ एक रथवाओ सजुग रथ संतोख का धर्म अगे रथवाओ दोपुर रथ तपे का सत अगे रथवाओ कल युग रथ अगन का कूड़ अगे रथवा जिंदगी का जब लक्ष्य बदल जाता है कूड़ अगे रथवाओ रथ को कौन चला रहा है ये जिंदगी के रथ को कौन चला रहा है जीवन का लक्ष्य क्या है जब लक्ष्य बदल जाता है बहुगिणती में तो युग बदल जाता है और भी सुनो बड़े ध्यान से युग पशुओं की दुनिया में नहीं बदलता हजारों साल पहले गाय घास खाती थी आज भी गऊ घास ही खाती है हजारों साल पहले शेर कच्चा मांस खाता था आज भी वही है। उनके खान पान रहन सहन में कोई परिवर्तन नहीं हो कुछ भी परिवर्तन नहीं हुआ। जब कुछ परिवर्तन ही नहीं हुआ तो पशुओं की दुनिया में कोई युग नहीं बदला न सतयुग ना त्रेता न द्वापुर न कल योग। पशुओं की दुनिया में युग नहीं बदलते पंछियों की दुनिया में युग नहीं बदलते कीड़े मकोड़े की दुनिया में युग नहीं बदलते युग बदलते हैं मनुष्य की दुनिया में ये भी मैं अर्ज करता हूं बड़े ध्यान से लेना, क्यों मनुष्य का रहन सहन खान पान व्यवहार तर्ज जिंदगी सब बदल जाती सब बदलती आज से हजारों साल पहले जिस ढंग से इंसान जीता था आज वैसा नहीं है चलो थोड़ा सा खुलासा मैं कर दू हजारों साल पहले या यूं कह लीजिए सत युग में अधिक मनुष्य पहाड़ों की कंदराओं में रहते थे दरख्तों के नीचे रहते थे छोटियाँ छोटिया छोटिया झोंपड़ियां बनाकर रहते थे कोई स्टेट नहीं थी कोई मुल्क नहीं था कोई शहर नहीं था नहीं था कहीं दस घर होते थे कहीं बीस जैसे पंछियों का कोई मुल्क नहीं है पशुओं का कोई मुल्क नहीं उनके अंदर मुल्क की ममता नहीं है उनके अंदर इलाके की ममता भी नहीं है उनके लिए ये सारा संसार उनका मुल्क है जैसे अक्टूबर के महीने में साइबेरिया से करोड़ों की तादाद में मुर्गाबिया भारत आ जाती हैं क्यों वहां बर्फ पड़ने लग जाती है उनको रिजक नहीं मिलता झीलें जम जाती हैं सरोवर जम जाते हैं बर्फ बन जाते हैं अब उनको पानी में खुराक ढूंढनी मुश्किल हो जाती है भारत में ये सरोवर ये झीलें नहीं जमती यहां गर्मी है तो करोड़ों की तादाद में साइबेरिया से मुर्गाबिया यहां भरतपुर की झीलें जो हैं, उदयपुर की जो झीलें हैं और पंजाब में जो दरिया हैं, उनके किनारों पर आ जाती हैं इनकी खुराक होती है छोटी छोटी मछलियां वो सरोवर में झीलों में आम मिल जाती तो अक्टूबर से लेकर मार्च तक ये भारत में रहती हैं भारत ही इनका मुलक होता है फिर जैसे मार्च महीने का अंत होता है ये वापस जाना शुरू कर देती हैं अप्रैल में एक भी नहीं मिलते सब चली जा, चली जाती हैं साइबेरिया फिर साइबेरिया फिर रशिया इनका मुल्क हो जाता है पंछी पशु जहां रिज़क मिल जाए वही उनका घर है वही उनकी दुनिया वही उनका मुल्क है मुल्क की ममता सूबे की प्रांत की ममता